वाटी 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 माझी वाटी राजेश वो एक एग्रीमेंट टॅक्सी ऑपरेटर गव्हर्मेंट जीएमआर सगळ्यांचे. आता जीएमआरान तो आर्बिट्ररीली वायलेट केला. आमकां दिसता की हो मुखेलमंत्र्याचो अपमान आनी मुखेलमंत्र्याचो अपमान म्हणल्यार गोंयचो अपमान. तो जावंक जायना म्हूण आमी मुखेलमंत्र्या म्हळ्यार आयल्या. टॅक्सीवाल्याचे न्याय मेळपाक जावंक जाय न्ही, नाजाल्यार मुखेलमंत्र्याची ऑथॉरिटी कितें उरली? प्रत्येक फावटी मोपाचो विशय येता टॅक्सींचो. आनी प्रत्येक फावटी म्हाका खबर ना, हांव पयले फावटी, हांव प्रत्येक फावटी ना, हांव पयलेच फावटी. आमदार बीन नवीन आसल्या कारणान वचूंक जाय आसलें न्ही. मतां तांचे कडेन आहा न्ही रे, ताका मतां जाय जाल्यार ताणें येवपाचें, नाल्यार घरा बसपाचें. नाका आसतली. बाबू आजगांवकर थंय येवन गेलो हांगा, तो तो सांगतालो की दोगांकू कंपनी बसयता आनी इश्यू सॉल्व करता. बाबू आजगांवकर मडगांव राविल्लो न्ही. फक्त मातसो मोबायल सकयल. चला चला. अच्छा सर. आप सीएम को मिलने जा रहे हो तो क्या मुद्दा लेंगे? एक टैक्सी का इशू है. एक टैक्सी के इशू में सीएम ने जो एक समझौता किया था उसका जीएमआर ने वायलेशन किया है. जीएमआर ने वायलेशन करना, इसका मतलब गोवा सीएम का अपमान है. और गोवा का सीएम का अपमान बोला तो गोवा का अपमान है, वो नहीं होना चाहिए. इसलिए हम जस्टिस लेने के लिए हम चीफ मिनिस्टर के पास जा रहे हैं. ये अपॉइंटमेंट फिक्स किया है, हम टेलीफोन से बात किया था. तो क्या जो डिमांड आपका है वो फी हाइक जो क्या है वो रोल बैक करने का? हाँ, रोल बैक आपको करने लगता है सरकार ये डिसीजन चीफ मिनिस्टर ने ही लिया था, जिधर उनके रिप्रेजेंटेटिव्स थे, अथॉरिटीज थे, जीएमआर भी था, तो वो जारी रहना चाहिए. वही डिमांड है, नया कुछ डिमांड नहीं है. कोकणी कोण? येता मरे कोकणी. सर दत्ता फाटी हो, वयता भितर वयता.